वेलकम दोस्तों, देसी नॉलेज फैक्ट्री में आपका स्वागत है। दोस्तों, पोको ने अपना नया फ़ोन पोको M3 प्रो इंडिया में लॉन्च कर दिया है। ये एक 5G फ़ोन है, इसको 14,000 के प्राइस में लॉन्च किया गया है। लगभग इसी प्राइस में हमको ओप्पो का 5G फ़ोन ओप्पो A53s भी मिल जाता है। तो दोनों में से कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है, आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए, यही हम डिसाइड करेंगे इन दोनों फ़ोन को डिटेल में कंपेयर करके। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले दोस्तों दोनों के डिमेंशन देखते हैं। पोको M3 प्रो की विड्थ 75.35 mm, हाइट 161.8 mm है, डेप्थ 8.92 mm, तो इसका वेट 190 ग्राम का है। ओप्पो A53s की विड्थ 75.7 mm है, हाइट 164 mm है, डेप्थ 8.4 mm, तो इसका वेट 190 ग्राम का है। तो दोनों की डायमेंशन ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है, हालांकि ओप्पो A53 थोड़ा सा स्लिम है पोको M3 प्रो के कंपेरेटिव। अब दोस्तों डिस्प्ले की बात करते हैं। पोको M3 प्रो में 6.5 इंच की फुल HD प्लस डिस्प्ले आ जाती है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में, लेकिन ओप्पो A53s में दोस्तों केवल HD प्लस डिस्प्ले ही मिलती है 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में। इसके अलावा दोस्तों अगर हम डिजाइन में देखें तो पंच होल कैमरा मिलता है पोको M3 प्रो में, जबकि ड्रॉप नॉच में कैमरा मिलता है ओप्पो A53s में, जो कि एक पुराना डिजाइन हो चुका है। तो डिस्प्ले और डिजाइन के मामले में पोको M3 प्रो बेटर है ओप्पो A53s से। अब दोस्तों प्लेटफॉर्म की बात करें, दोनों ही फोन मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 पर बेस्ड है, दोनों में एंड्रॉइड 11 आ जाता है। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोनों में आपको कोई भी निराशा नहीं होने वाली, दोनों में आपको इक्वल परफॉर्मेंस मिलने वाली है। अब दोस्तों बात करते हैं मेमोरी ऑप्शन की, तो दो रैम ऑप्शन है पोको M3 प्रो में, 4 और 6 GB की। दो मेमोरी ऑप्शन है 64 और 128 GB की। ओप्पो A53s में दो रैम ऑप्शन है 6 और 8 GB, 128 GB की मेमोरी आपको दोनों में ही मिल जाएगी। ओप्पो A53s में आपको डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलता है, यानी आप दो सिम और मेमोरी कार्ड एक साथ यूज़ कर पाएंगे, लेकिन पोको M3 प्रो में ऐसा नहीं कर पाएंगे। यहाँ या तो आप दो सिम यूज़ कर पाएंगे या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड यूज़ कर पाएंगे। अब दोस्तों आते हैं कैमरा सेटअप पे। पोको M3 प्रो में 48 मेगापिक्सल मेन कैमरा मिलता है 5/1.79 के साथ में, 2 मेगापिक्सल मैक्रो डेप्थ सेंसर मिलते हैं, 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा मिल जाता है। ओप्पो A53s में 13 मेगापिक्सल मेन सेंसर है, 2 मेगापिक्सल मैक्रो डेप्थ सेंसर है, फ्रंट में आपको 8 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है, दोनों में फुल HD प्लस वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो कैमरा सेटअप दोस्तों ऑन पेपर पोको M3 प्रो में अच्छा है, क्योंकि यहाँ आपको 48 मेगापिक्सल सेंसर मिलता है इस प्राइस में, जबकि ओप्पो में केवल 13 मेगापिक्सल कैमरा मिल रहा है। अब बैटरी की बात करें, दोनों में 5000 mAh बैटरी मिलती है, दोनों में 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, तो यहाँ पे कोई भी डिफरेंस दोनों में नहीं है। प्राइसिंग की बात करें, यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है 4GB 64GB आपको 14,000 में मिलेगा पोको M3 प्रो में। 6GB 128GB का बेस वेरिएंट ओप्पो A53 का जो आपको 15,000 में मिलेगा, लेकिन अगर आप सेम वेरिएंट पोको M3 प्रो में लेंगे तो आपको 16,000 में 6GB 128GB वेरिएंट मिलेगा। अब आते हैं दोस्तों कंक्लूजन पे, कौन सा फोन जो है बेटर है। दोस्तों दोनों में सेम प्रोसेसर मिलता है, दोनों सेम प्लेटफॉर्म पे बेस्ड हैं। तो डिफरेंस जहाँ पे कौन कौन सा आता है, दोनों में दो डिफरेंस है दोस्तों। एक तो कैमरा सेटअप 48 मेगापिक्सल कैमरा मिलता है पोको M3 प्रो में, एक आपको डिस्प्ले फुल HD प्लस मिल रही है यहाँ पे 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में। तो डिस्प्ले और कैमरा की वजह से पोको M3 प्रो बेटर है ओप्पो A53s से। तो मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप पोको M3 प्रो के साथ में जाएँ ओप्पो A53s की जगह पे, क्योंकि यहाँ आपका फुल HD प्लस डिस्प्ले मिल रही है। HD प्लस डिस्प्ले काफ़ी कम रेजोल्यूशन है 14,000 के प्राइस के हिसाब से। ये था दोस्तों हमारा कंपैरिजन पोको M3 प्रो और ओप्पो A53s के बीच में। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर